नमस्कार दोस्तों, आज मैं तन्वी आप लोगों के सामने अपने चैनल फिल्मी दीवाने का नया वीडियो प्रस्तुत करने जा रही हूं। और आज का मेरा जो वीडियो है वो है नेटफ्लिक्स की न्यू हॉरर वेब सीरीज नेम टाइपराइटर का रिव्यू। दोस्तों, ये जो वेब सीरीज है वो नेटफ्लिक्स की दूसरी हॉरर वेब सीरीज है आफ्टर घोल विच रिलीज लास्ट ईयर एंड द वेब सीरीज वॉज सो डिस्गस्टिंग। तो दोस्तों, इस वेब सीरीज के अब मैं एक एक एस्पेक्ट के बारे में आपको बताने वाली हूँ। तो इस वेब सीरीज की जो कहानी है वो रिवॉल्व करती है एक विला के बारे में, जो कि काफ़ी सालों से बंद पड़ा रहता है और वहाँ पर काफ़ी सालों से किसी ने घूमा नहीं है, क्योंकि उस विला के बारे में ये बातें आसपास होती हैं कि वो विला हॉन्टेड है। तो फिर इस विला के जो मालिक होते हैं उनकी जो पोती होती है वो इसके बाद उस विला में रहने की परमिशन मांगती है और बाद में अपने कुछ लोगों को लेकर विला में जाती है। अब फिर उसके वहाँ जाने के बाद वहाँ पर एक के बाद एक मर्डर्स होते रहते हैं। अब फिर क्या है मर्डर्स की वजह और ये मर्डर्स कौन कर रहा है, इसको जानने के लिए देखनी पड़ेगी आपको वेब सीरीज टाइपराइटर। तो अब दोस्तों, मैं आपको इस वेब सीरीज के एक एक एस्पेक्ट के बारे में बताऊं तो इस वेब सीरीज की जो स्टोरी है वो काफ़ी यूनिक है, इंटेंस है, ग्रिपिंग है और हमें काफ़ी ज़्यादा इंट्रीग इस वेब सीरीज की तरफ कर रही है। और अगर आपको और सारी बातें बताऊं तो ये वेब सीरीज जो है वो 4 घंटे की है और इसमें 5 एपिसोड्स हैं। मतलब इस वेब सीरीज की पूरी लेंथ है वो 4 घंटे की है 5 एपिसोड्स में। तो दोस्तों, ये वेब सीरीज की कहानी तो काफ़ी अच्छी है, पर इसका जो नेगेटिव पॉइंट है वो है कि इस वेब सीरीज का एग्जीक्यूशन काफ़ी ख़राब है। मतलब कई कई जगह पे हमें थ्रिल महसूस होता है, कई कई जगह पे नहीं होता है। पर अगर कुछ ऐसे मोमेंट्स की बात करें तो ये वेब सीरीज हमें काफ़ी ज़्यादा एंटरटेन करेगी, काफ़ी ज़्यादा थ्रिलिंग और एक्साइटमेंट वाली फीलिंग देगी। पर कुछ कुछ मोमेंट्स में थ्रिलिंग के बीच में अननेसेसरी कॉमेडी का यूज़ किया गया है। जैसे कि कोई अच्छा थ्रिलिंग मोमेंट चल रहा होता है पर बीच में अगर कॉमेडी डाल दी जाए बीच में ऐसे ही, तो हमको काफ़ी इरिटेटेड फील होता है और काफ़ी ज़्यादा हमें मतलब गुस्सा सा आता है कि ये क्या बना के रख दिया है। और दोस्तों, अगर इस वेब सीरीज़ के और आगे हम बात करें तो इस वेब सीरीज़ का जो लीड कैरेक्टर है उनकी एक्टिंग तो हमें काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है। और अगर बात करें इस वेब सीरीज़ में काम करने वाले बच्चों के बारे में तो उसमें जो सबसे बड़ी लड़की का कैरेक्टर होता है वो तो काफ़ी अच्छी एक्टिंग कर रहा होता है, और जो बाकी 3 बच्चों का कैरेक्टर होता है वो हमको एवरेज लगता है। और अगर बात करें बच्चों के पेरेंट्स की तो उनकी भी एक्टिंग ठीक ठाक लगती है। पर मेन चीज़ तो यही है कि इस वेब सीरीज़ में बच्चों का यूज़ ढंग से नहीं किया गया है। और इस वेब सीरीज़ के बारे में जो एक चीज़ मुझे काफ़ी बचकानी लगती है और काफ़ी बेवकूफ़ों वाली लगती है कि जो बच्चे होते हैं वो हॉरर की किताबें पढ़ रहे होते हैं, हॉरर की जानकारी हासिल कर रहे होते हैं, उनको भूतों से मिलने की भी बातें कर रहे होते हैं, लेकिन और ये सारी बातें इनके पेरेंट्स जानते होते हैं लेकिन फिर भी वो उन्हें रोकने की कोशिश नहीं करते हैं। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी इलॉजिकल लगी और काफ़ी बचकानी लगी। और अगर बात की जाए इस वेब सीरीज़ के सबसे बड़े नेगेटिव पॉइंट की तो वह उसकी एंडिंग। मतलब इस एंडिंग में एकदम एग्जॉस्टिंग वाली फीलिंग आती है, एकदम एग्जॉस्टेड फीलिंग आती है हमको कि यार इस वेब सीरीज़ की एंडिंग क्या सोच के बनाई गई थी और कैसे बना दी गई ऐसी बकवास एंडिंग। मतलब इसकी जो वेब सीरीज़ की एंडिंग है वो इतनी कंफ्यूजिंग लगती है कि हमारे तो सर के ऊपर से निकल जाता है कि ये दिखाने का मकसद क्या था इस वेब सीरीज़ की एंडिंग का। शायद ये जो मेकर्स हैं इस वेब सीरीज़ के, उन्हें इस वेब सीरीज़ का पार्ट 2 लाना था, इसके लिए ऐसी एंडिंग दिखा दी गई, आई थिंक सो। तो दोस्तों, अगर हम बात करें ओवरऑल इस वेब सीरीज़ के मेरे वर्डिक्ट के बारे में तो ये वेब सीरीज़ ठीक ठाक तो लगती है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसकी स्टोरी यूनिक है पर एग्जीक्यूशन बहुत पुअर है, जिसकी वजह से ये वेब सीरीज़ हमारा ध्यान अपनी तरफ इतना नहीं खींच पाती है। पर अगर बात करें कुछ थ्रिलिंग मोमेंट्स की तो वो हमें एंटरटेन करेंगे और हमें इस वेब सीरीज़ से बांधे रखेंगे। लेकिन ओवरऑल इस वेब सीरीज़ में काफ़ी सारी खामियां भी हैं जो हमें इतनी आसानी से हजम नहीं होने वाली। पर फिर भी अगर आपको हॉरर की वेब सीरीज़ देखना पसंद है तो ये वेब सीरीज़ आप देख सकते हैं। और मैं इस वेब सीरीज़ टाइपराइटर को दूंगी 5 आउट ऑफ 10 स्टार्स। तो दोस्तों, अगर आपने ये वेब सीरीज़ देखी है तो आपको ये वेब सीरीज़ कैसी लगी मुझे आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, मेरे चैनल फिल्मी दीवाने को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। नमस्कार दोस्तों, हैव अ नाइस डे। मैं आपको फिर मिलूंगी एक अच्छे वीडियो के साथ फिर से। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।